ये हैवेल्स का गीज़र है दोस्तों, 25 लीटर का। ये थर्मास्टेट इसका ख़राब है। ये वाला ये हमने गीज़र का प्लग पहले निकाल लिया दोस्तों। ये बोर्ड में से प्लग निकाल के तभी काम कर रहे हैं। ये थर्मास्टेट है, ये नया थर्मास्टेट लगा रहा हूँ। अब प्लग लगा के देखते हैं दोस्तों। ये थर्मास्टेट चेंज कर दिया हमने, ये आपको वीडियो में दिख रहा होगा। ये एम्पियर मीटर लगा के दोस्तों देख रहे हैं, 6.67 एम्पियर लोड ले रहा है ये मल्टीमीटर हमने इसमें लगा के देख लिया तार में। ये हमारा बन गया, लग गया थर्मास्टेट।